تیبیان تریشور براڈکاسٹنگ نیٹورک کی یہ شام کی پیغام ہے آپ کی خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمستے نمسکار خود مداخ دوستو, آج کی تازہ خبر ہے اور داخلہ سورینام سے آج کے لیے ہم آپ کے واسطے نکال رہے ہیں. شکروار ہے, اپریل کی 26 تاریخ. آپ کی زندگی کے لیے اگر خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں, اگر غم ہے تو یقیناً آپ لوگ کے غم میں بھی ہم لوگ شریک ہے. جمعہ کی مبارک دن ہے, جمعہ مبارک بھی آپ کو کہا جاتا ہے. آج کے لیے جو کامبیو کورس ہے $ سے 0.5 تک ہے اور ایرو اس وقت میں 8.5 تک ہے. تیل کا دام جو ہے آن لیدت گوتو کے پاس 6.5 تک ہے اور ڈیزل 6.3 ایر بی اے کے پاس. آن لیدت 6.3 تخت تک اور ڈیزل 6.3 ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دیں کہ گورنر سینٹرال بنک کا کہتا ہے ویک فالن فور تھروئن ان ایرو نیت اونس پروبلین مارفان ایروپیس سینٹرال بنک. بولے ہم لوگوں کا یہ قصوروار نہیں ہے, یعنی کہ ہم لوگوں کا قصور نہیں ہے, نہ مصیبت نہیں ہے کہ جو ایرو کا سمسیا ہے یہ گر رہا ہے, یہ ہم لوگوں کے ہاتھ میں نہیں, لیکن ایروپیس سینٹرال بنک کا یہ سمسیا ہے, ان لوگوں کی سبب سے یہ ہو رہا ہے. زاک آن ہاؤدنگ نیکن 3.5 ملین ایرو خاتنار نیدرلینڈس ریکٹر, یعنی کہ یہ سمسیا کچھ دنوں پہلے آپ جانتے ہیں کہ سر 19.5 ملین ایرو جو پکڑا گیا ہے نیدرلینڈ میں, تو اب یہ نیدرلینڈ کے ریکٹر کے سامنے پیش کی جائے گی. اور اسی سلسلے میں بتائی جاتی ہے کہ جو ادفوکاتن ہیں یعنی سینٹرال بنک اور تمام کمرشیل بنکن کا, یہ لوگ ساتھ مل کر اس پر فیصلہ لیے ہیں, بات چیت کیے ہیں کہ نیدرلینڈ یوسٹیسی اس وقت میں جو پیسہ لے لیا ہے 2 لاکھ میں لے لیا ہے سورینام کے پیسہ 3.5 ملین, تو یہ لوگ فیصلہ لیا ہے نیدرلینڈ ریکٹر کو گزارش کرنے کے لیے یہ 2 لاکھ میں لیا ہوا پیسہ, یعنی کہ یہ 2 لاکھ آپ ہیو کرنے کے لیے, اس کو خارج کرنے کے لیے. ادفوکات آلدو فور برہن جو ہے یہ بتا رہا ہے کہ کلاکس خریف یعنی کہ شکایت نامہ یہ لوگ پیش کرنے والے ہیں, اور یہ کہتا ہے ایک اسکام میں انہیل کلین بیچر. تھوڑا سے مجھے اس بات کے لیے شرم لگتا ہے, بولتے ہیں منسٹری جو ہے نیدرلینڈ کا اس سمسیا میں, کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یہاں سے ہم یہ فیصلہ نہیں لے سکتے ہیں کہ اوکمبار منسٹری حالات جس حالات پر یعنی کہ جن باتوں پر یہ پیسہ 2 لاکھ میں لے لیا ہے وہ حقیقت میں ایسا ہے یا نہیں ہے. اب دیکھو اس پر بات چیت ہو رہا ہے اور یہ لوگ گزارش کریں گے, شکایت نامہ بھی پیش کریں گے, تو دیکھو کہ اس سمسیا میں کیا ہوتا ہے. اوتو بستور بروف دام دامس فانتس سپاہی فلورا کا خبر ملا ہے بدھ کی رات کی وقت میں کہ ڈاکو لٹیرا پھر اپنا کام کر رہا ہے. وہ تو جاری رکھے بھائی, کچھ بھی ہو جائے کوئی مرد نہ ہے ہمارے دیش میں ان لوگوں کو روکنے والا, نہ واک ہیوزلان میں یہ لوگ لوٹے ہیں اور نہ ایک لیکن اوروں لوگوں کو لوٹے, عورتوں کو. اوتو بستور در ان لوگوں کے پاس آیا تقسیرت چلانے کے لیے, ہادن سے اوتو بستور بنادر امن تقسیرت ترئی دن, یہ لوگ گیا تھا یہ اوتو بستور در کے پاس ایک موٹر گاڑی جو چلا رہا ہے یعنی کہ ایک تاکسی چلانے کے لیے, اور قریباً 6:30 شام کی وقت میں فایا جنگ سترات یہ لوگ موٹر گاڑی میں بیٹھا اور زی ریدن میں دا اوتو بستور در ویک اینڈ ترخ ویک ریت ہے فیا دا واک حوصلان, یعنی کہ یہ موٹر گاڑی میں بیٹھ کر یہ موٹر گاڑی چلا اور واپسی یہ واک حوصلان کے ذریعے سے یعنی طرف سے یہ موٹر گاڑی پھر واپس آیا, کیونکہ فرقیر بہت بیزی تھا, درک تھا فرقیر درک تھا, اور اچانک نہ آپ ان بپات مومنٹ دونگ دو تو بستی ادھر اچانک بھیا نہ جانے یہ بےہودہ آدمی ہم کیسے بولے جانور, نہ یہ بےہودہ کے دماغ میں کیا آیا اور ان لوگوں کی یہ عورتوں کو جو تاکسی ریت ان سے لیا, تاکسی ریت چلا رہا تھا یہ آدمی, ان لوگوں کو تاکسی ریت کے ساتھ یہ عورتوں کو لیا, تو اب دھمکی دینے لگا, چھری نکالا اور چھری نکال کر ان لوگوں کو دھمکی دیا موٹر گاڑی سے نکلنے کے لیے, اور نکل کر جو تاس ہے وہ چھوڑ دینے کی موٹر گاڑی میں چھوڑ دینے کے لیے اور موٹر گاڑی سے نکل کر وہاں سے جانے کے لیے, اور جب یہ موٹر گاڑی میں اپنا تاس وغیرہ اور یہ عورتیں نکل گئیں تو یہ آدمی وہاں سے موٹر گاڑی لے کر بھاگ نکلا. یو ایس نیک ہوندت یعنی کہ $900
और कीमती कागजात लेकर भाग गया। देखो किस पर आप यकीन करेंगे, हमारे देश में सभी तो डाकू लुटेरा चोर बदमाश बन गया है। तो देखो भैया औंदर सुख जारी है। अब देखो वर्षा क्या कहती है। वर्षा खी बोल रही है कि शर्मिला पेई को वो नहीं मिसानदाद से वर्षा खी ओंतकैन दत्त से दखीन इस दि शर्मिला पेई है मिसानदल। बोले हम ना मिसानदल कर ली, हम ना मर ली पिटली ओके न। ये वर्षा खी बोले है, बोले कि मुझे गुस्सा आया था और ऐप पर एक ऐप खबर भेजा इनकी भाई के सिलसिले में, क्योंकि जब ये जज के सामने पेश की गई वर्षा पेश हुआ तो 18 जनवरी ये घर से जब निकला यानी काम से निकला घर पर जाने के लिए, तो रास्ते में शर्मिला इनको रोका, रास्ते के किनारे खड़ी रही थी और वहाँ पर इनके पास जब मोटरगाड़ी ये रोका पार्क करी शर्मिला इनके पास आए और शर्मिला इनसे पूछने लगा कि क्यों हमारे भाई के सिलसिले में इतनी बुरी बुरी खबरें ऐप पर आप रखा है। तो बोल रहा है वर्षा कि मुझे गुस्सा आया क्योंकि घर से उन लोगों के घर से निकाला गया है और गुस्से में इनके भाई और इनके बाप के लिए ये खबर भेजा है। तो उसी वक्त में शर्मिला इनको मारने लगा पीठी पर इनके सूरत पर न। दित एस्तून शर्मिला हार हार खरीब एंड फैश लागन बखौन तू तो ब्रैंगन, बाल पकड़ कर और घूसी घूसा मारने लगा, पीठी पर मारा, खसों थे ब्रेल वगैरह सभी फोर फाड़ दिया, तुर फाड़ दिया न। तो बोले है कि ये वादा दिया था कि इनका ब्रेल के जो नुकसानी हुई ये पैसा कांतों रहकर ली दिया राफन बैरख बोले है, लेकिन ये वादा दी थी लेकिन ये भी नहीं किया, यानी कि ये इनकी ब्रेल की जो नुकसानी हुई ये फरखूत नहीं किया, मतलब ये है कि जुर्माना जो इनको भरना था नहीं भरा। और शर्मिला भी मिसहैंडल की गई है और इसी सिलसिले में वर्षा भी जज के सामने पेश हुआ और ये 23 मई को फिर जज के सामने पेश की जाएगी। देखो कौन सी फैसला इसमें से निकलता है। ब्रॉमफिटर ओफर लीडन द्रोंकन ऑफ द बस्तूदर आन खहोदन, जिसे लोग बोलते रोंग एंड स्ट्रोंग, शराब पीकर दारू पीकर धकोल कर मोटरगाड़ी चलाता है और चलाकर जब धक्का मारा और मारकर इस आदमी को ना मोटरगाड़ी रोक कर तो जबरदस्ती ना ये बात बोला ना मीन नक आमांग सा वो मांग दू। बोले हम मर लो के तू लोग हमारा का कर पाइयो सरखियो, इसे बोले है। सिपाही देखा कि आदमी शराब में धुत है और इनको पकड़ कर बिरो पर ले गया जहाँ पर ब्लास्ट तैस हुआ सै सौंद तक मिक्रोखराम और जहाँ पर त्वे होंद तक मिक्रोखराम यानी कि गैर कानून के जरिए शराब बार है, मतलब ये सजावार है। तो और बहुत ज़्यादा शराब ये पिया हुआ था, रेबियस इनके पास था और रेबियस ले लिया गया है और इनको पकड़ कर बंद कर दिया गया है। और ये जिस लड़का को मारा एक 15 का है जमाल जेकलार, और उस दिन उनका बाप का सालगिरह था और बाप कहता है कि हम लोगों ये फैसला किया था एट यानी जाकर खाने के लिए सरखियो दे जो ये मोटरगाड़ी चला रहा है फोरांग नहीं दिया। और ये नौजवान लड़का 15 का जमाल सीखलार अपने और साथियों के साथ ब्रॉमफिट पर ये लोग आसपरा किए जाने के लिए। तो और बाकी जो आगे में अपना ब्रॉमफिट लेकर जा रहा था ये पीछे में था, धक्का लगा तो उनका साथियों जो है वो लौट कर आया, थोड़ा देर ठहरने के बाद फिर वहाँ से भाग गए। हो सकता शायद डर के सबब से भाग गए। बहुत अफसोस है कि साथियों जो होता है साथ जब ऐसी ऐसी बातें होता तो छोड़कर भाग जाते हैं। एक है बहुल पक्षलाख हाथ लियोनेल ओ ऑन कैंथ है सामन में गियोफानी का अनिल दे अन इन का सोलो पर ऑन बुद्रैकिंग फन फैश वापन होता फोर्थ रैन फन होटल हे बरूफ फन तस मत खरो तो खैल बदराखन, यानी कि ये बोले कि हम रोफ ना कर लिए, हम ना लुट लिए के ना औरों के साथ मिलकर लियोनेल खी बोले है हम ना लुट लिए, जैसे बोला जा कि बहुत से पैसा हम लोग लुट ली इस आदमी का, यानी कि एक होटल के सामने इन कासो लोपर का। और जज के सामने जब पेश हुआ तो कांतोन रेख्त लीदिया राफो बैरख से बता रहा है कि सिपाही इनको साथ जबरदस्ती किया और पहले तो तमाम बातें जो कहा गया जी हरकतें ये किया तो ये
स्वीकार किया। फिर उसके बाद में बोले, ये सबब इसका यही है कि मुझे बहुत मारा पीटा गया न, और ये बरोफिंग में यानी कि ये दकैती में तो €4,748 $3,900 और $9,737 ये लोग यानी कि इतना पैसा नहीं €4,748 €3,900 और $9,737 ये लोग लूटा है। और इसमें इन लोगों के अलावा और तीन लोग है, और ये जो तीनों मिलिटर है जिसके ऊपर भी इल्ज़ाम है, मिशेल एल ग्लेन ओ और लुसियानो सी, इन लोगों को भी इल्ज़ाम है कि ये लोग साथ दिया है ये हरकत करने के लिए। तो देखो मई की 23 तारीख को भी ये समस्या फिर जज के सामने पेश होगा, देखो इन डाकुओं को कितना सज़ा मिलता है। बीरमा रहते मिंदर यारख केंद्र ब्रांतवेर को खबर मिला है, बीफे के सुबह के वक्त में यानी कि आग लगा है, और ये फरलैंग द मैंकंदम में लाख बो यानी कि नीचा घर है, और जिसका सैस बई फिर बराई है। ब्रांतवेर औलतन पिनास बोरा दो लड़के नाबालिग 6 और 7 साल का घर पर था, एक आंस्ती से खेल रहा था मतरास में, आग लगा और वहाँ का इस मैदान पर यानी कि ज़मीन पर दो और मकान था, दो मकान हैं, और दूसरा मकान का जब ये आग देखा धुआं देखा तो ये आदमी एक ही दम ये आदमी टूट पड़ा, यानी कि अपना यानी कि ये आदमी उन बच्चों को बचाने के लिए ये आदमी उस आग में से कूद पड़ा है। आरजुकी मोमेंट एंड हाल में यारख केंद्र फैल कैद ओनिंग यानी कि उस घर में घुस के ये नाबालिग बच्चों को उसमें से निकाला है। तो ये आदमी को हम लोग शाबाशी देते हैं, और सरकार को चाहिए भी इनको इज्जत अफजाई देने के लिए कि ऐसा हरकत किया है, ये आदमी इतना हिम्मत वाला है, ऐसे ऐसे चाहिए न डाकू लुटेरों की तरह बचाने के लिए लोगों को मुसीबत देता है। और बताई जाती ब्रांतवेर बता रहे हैं कि घर बिल्कुल जल गया है, नाबलस यानी कि सिर्फ जो बाकी रह गया वो ये लोग बुझाए हैं, और जो माँ बाप है इन बच्चों का उस वक्त में नौकरी पर था, बहुत अफसोस की बात है। डियाकोनेस हर्ष के बाद हम बता दें, और फिर ज़रा एरका सिकन हर्ष जो है ये लोग अल्टीमेटम दिया है 25 मई को ये लोग स्पूत फरखादरिंग यानी जलसा लगाए हैं, यानी कि फरखादरिंग अलखमीन फरखादरिंग लगाए हैं, और ये लोगों का जो कोप कराक फरस्तर के 5 मार्च और अप्रैल को मिलना चाहिए नहीं मिला, तो ये लोग अल्टीमेटम दिए हैं, तो ये मई तक अगर नहीं मिला तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग फैसला लेंगे यानी कि आक्सी करेंगे इसके बाद बारे में। और 2 दिन हो चुका है आफंत फिरदास का, बहुत मज़े के साथ लोग चलते हैं। बहरहाल अगर आप भी चलना चाहते हैं तो और बहुत सी जगह जहां पर आप चल सकते हैं भैया, तो चलो और चलते रहो, रुको ना, और हम भी यहां से रुकेंगे, क्योंकि तमाम खबरें जो आज के लिए अहमियत रखता है हम आपके सामने रख चुके हैं, जो आपके लिए अहम है ले लेना, नहीं है तो वहीं डाल देना जहाँ आपको ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप हर एक को और एक ही सर राज और जो क्या कहते हैं रेशमा ना रेखिसर ये भी है आज के लिए रेशमा, तो इन दोनों को भी हम बहुत से शुक्रिया अदा करते हैं, और आप हर अच्छे से रहियो, ज़िंदगी बाकी रही तो इंशाल्लाह आप भी इंतज़ार करेंगे, तो हम आपसे इसी मोड़ पर फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, नमस्ते, नमस्कार, अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज़।